नमस्कार फ्रेंड, पीशू इलेक्ट्रिकल में आपका स्वागत है। ये टुल्लू पंप है जो कि बहुत सी आवाज़ कर रहा है, देख सुन सकते हो। इसे हम खोलते हैं तो ये टुल्लू पंप को हमने खोला, उसकी बेयरिंग को आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा प्ले है। और ये रूटर जो है वो कोर से रगड़ कर चल रहा था। बेयरिंग देख सकते हैं इसका टूट गया है, तो इसके हम दोनों बेयरिंग चेंज करेंगे। इसका रोटर और बेयरिंग है, ये CKOL का बेयरिंग है जो कि SCS बेयरिंग से बहुत ही अच्छा है। ये SCS का बेयरिंग है। CKOL का बेयरिंग हम आगे की तरफ लगाएंगे। ये है इसका रोटर, रगड़ा आप देख सकते हो। ये हमने लगा दिया बेयरिंग, आप आवाज़ सुन सकते हो, काफ़ी बढ़िया से चल रहा है और आवाज़ भी नहीं कर रहा है। थैंक यू फ्रेंड।